सीएम योगी के शहर में अवैध निर्माण पर बुलडोजर की कार्रवाई। विरोध के बीच नगर निगम की टीम ने बुधवार को बसारतपुर स्थित खरैया पोखरे की भूमि पर कब्जा कर बनाए गए अवैध निर्माण को बुलडोजर और पोकलेन से ध्वस्त करा दिया। टीम ने आवासीय निर्माण की चहारदीवारी भी गिरा दी और संबंधित को 1 माह के भीतर पोखरे की जमीन से हटने की चेतावनी दी है। निगम प्रशासन इसके बाद पक्के निर्माण को भी ध्वस्त कराएगा। टीम के मौके पर पहुंचते ही हंगामा शुरू हो गया। कब्जा करने वाले बुलडोजर के सामने आ गए तो महिलाएं रोने लगी। पुलिस और महिला कर्मियों की मदद से सभी को हटाकर निगम ने कार्रवाई शुरू की। अपर नगर आयुक्त निरंकार सिंह के नेतृत्व में नगर निगम और सदर तहसील की राजस्व टीम ने करीब 1 साल पूर्व 5 दिसंबर को पोखरे की पैमाइश कराई थी। उस दौरान ही पाया गया था कि अभिलेखकों में तालाब का मूल रकबा 3.41 एकड़ है, जबकि मौके पर 1.55 एकड़ जमीन पर कब्जा हो गया है। कुल 15 लोगों ने अलग अलग पोखरे की 25 वर्ग मीटर से लेकर 540 वर्ग मीटर तक की जमीन पर अवैध निर्माण करा रखा है। न्यूज़ इंडिया 24 से काजल सिंह, ब्यूरो रिपोर्ट।